दोस्तों, खराटे एक ऐसी समस्या है जिससे आसपास में सोने वाले व्यक्तियों को काफ़ी परेशानी होती है, लेकिन मरीज को दोस्तों इसका पता नहीं चलता। दुनिया में कई ऐसे मामले भी आ चुके हैं जब खराटों के कारण रिश्ते तक टूट चुके हैं। एक्सपर्ट का कहना है कि इसका इलाज करना बेहद जरूरी है, वरना सीधे तौर पर मरीज की नींद बाधित होती है। मायो क्लिनिक की एक रिपोर्ट के मुताबिक जब कोई नींद के दौरान सांस लेता और छोड़ता है तो गर्दन के सॉफ्ट ट्विन में एक वाइब्रेशन पैदा होता है जिससे खराटे की आवाज़ आती है। मायो क्लिनिक की एक रिपोर्ट कहती है खराटे आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे अल्कोहल लेने की आदत, किसी तरह की एलर्जी, अधिक वजन होना, साइनस या मुंह की आंतरिक संरचना में नतीजा खराटे की आवाज़ आने लगती है। खराटे लेने वाले ज़्यादातर मरीजों की नींद नहीं पूरी होती, इसीलिए इनमें कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। लक्षणों के ही आधार पर समझा जा सकता है कि इन्हें खराटे आते हैं या नहीं। जैसे सुबह किसी चीज में मन ना लगना, सिर दर्द महसूस होना और गले में दिक्कत। एक्सपर्ट कहते हैं कि खराटे को रोकने के लिए सबसे पहले दोस्तों शराब से दूरी बनवाएं। अल्कोहल लेने से मांसपेशियां इतनी ज़्यादा रिलैक्स हो जाती है कि एयरवे सिकुड़ जाता है, नतीजा खराटे आते हैं, इसीलिए इससे दूरी बनवाएं। इसके अलावा अपने नाक को साफ रखें दोस्तों।